हेलो पीपल। बहुत गंदा वाला तबीयत हो रखा है मेरा। आई एम नॉट फीलिंग वेल। आई एम सफरिंग फ्रॉम कोल्ड कॉफ एंड फीवर एज वेल। फीवर बहुत दिन हो गया ना, तो फीवर बोलने में मतलब चेक कर रहा हूँ। बहुत दिन हुआ, मतलब फीवर नहीं हुआ था इसलिए। सो या आई एम हैविंग मेडिसिन। मैं मेडिसिन ले रहा हूँ, प्रोग्रेस भी हो रहा है। ठीक है, कल से मैंने कॉफ सिरप भी स्टार्ट किया है लेना। तो उस कॉफ सिरप में पता नहीं कि कितना अल्कोहल डाला है, इतना नशा चढ़ता है। 10 ml में ही इतना नशा चढ़ता है। आई फील लाइक स्लीपिंग ऑल टाइम। अभी आज तो मैंने नहीं लिया, कल मैंने लिया 2 टाइम, है ना। कल मैंने लिया 2 टाइम। उसका बाद अभी भी वो द थिंग इज ऑन माई हेड। नशा तो चढ़ रहा है अभी भी। आई डोंट नो, आज नहीं लिया। सो दिस इज या एक अपडेट दैट आई एम नॉट डूइंग गुड, नॉट डूइंग वेल। बहुत कुछ करना है, मैं कर नहीं पा रहा हूँ। बहुत कुछ प्लानिंग करके रखा है दिमाग में, लेकिन कुछ भी कर नहीं पा रहा हूँ जस्ट बिकॉज ऑफ माई हेल्थ इशू। ये भी ठीक हो जाएगा, नो वरीज। बट मुझे लगता है मुझे कोरोना हुआ है। कोरोना हुआ है। अगर कोरोना का टाइम होता तो मैं अभी हॉस्पिटल में होता। लाइक क्या बोलूँ, ऐसा कुछ नहीं है। चलो बाय।